विंटर्स में सर्दी ज़ुकाम से बचे रहने के लिए मैंने बनाई है जिंजर कैंडी, जो कि बहुत ही इजीली बन जाती है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है। इसके लिए मैंने यहाँ जिंजर को कट करके थोड़े से पानी के साथ ग्राइंड कर लिया है। फिर इसमें थोड़े से गुड़ को डाल के अच्छे से कुक कर लेना है एंड ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च एंड हल्दी एंड लाम्बी ऑर्गेनिक का 100% प्योर एंड नेचुरल हनी, जो कि एक नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट है विच विल इम्प्रूव योर इम्यूनिटी एंड फाइट इन्फेक्शन। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके वाटर टेस्ट कर लेंगे और 30 मिनट्स के लिए सेट कर लेंगे एंड इनको पूरी सर्दियाँ स्टोर कर सकते हैं। कमेंट हनी एंड आई विल शेयर यू द लिंक।